ये शहर पूरा खाली हो चुका है क्योंकि शहर पर मॉन्स्टर का कब्जा है। ये लोग 90 दिनों से इस शहर में फंसे हुए हैं। ये सब लोग एक दूसरे से इशारों में बात करते हैं। अगर इन्होंने जरा सी भी आवाज की तो ये भी मारे जाएंगे। अब ये सब इस शहर को छोड़कर जाने वाले हैं। छोटा बच्चा अपने साथ एक टॉय एरोप्लेन ले जाना चाहता है, लेकिन उसके डैड ऐसा नहीं चाहते, इसलिए वो उससे एरोप्लेन को लेकर टेबल पर रख देते हैं। लेकिन उसकी बड़ी बहन उसे वो एरोप्लेन दे देती है और वो उस खिलौने को लेकर उनके साथ साथ चलने लगता है। अब ये सब एक पुल से गुजर रहे होते हैं, तभी वो छोटा बच्चा उस टॉय एरोप्लेन को ऑन कर देता है, जिसमें तरह तरह की आवाजें आने लगती है, जिसे सुनकर ये सब डर जाते हैं और घबरा जाते हैं। उस बच्चे के डैड उसे बचाने के लिए उसकी ओर दौड़ते हैं। तभी एक मॉन्स्टर जंगल से निकलकर उस बच्चे को अपने साथ ले जाता है। उसके डैड उसे नहीं बचा पाते। इसका नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं।